الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر نحمده على عظيم إحسانه ونير برهانه ونوامي فضله وامتنانه لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا ولم يلد فيكون مورثا هالكا ولم يتقدمه وقت ولا زمان ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون حیات طیبہ کے عنوان پر یہ تیسری تقریر ہے اور جیسا کہ دور و نزدیک کے سننے والوں کو اس کا علم ہے کہ ہم ان تقریروں کا ریلے بھی دے رہے ہیں اس لیے گزارش یہ ہے کہ ایک تو سلسلہ کلام پیش نظر رہے اور دوسری طرف اس امر کا خیال رہے کہ جن نتائج کا استنباط کیا جا رہا ہے وہ آپ کے اور ہمارے لیے کس قدر ضروری ہیں. جو کچھ ہے اس دنیا میں وہ
आपकी रोजमर्रा की जिंदगी हो या आपकी मजहबी जिंदगी, सबसे पहला मकाम आपके लिए आपका यकीन, पहले यकीन हो, पहले यकीन हो आपको हर बात पर, अपने चलने पर, फिरने पर, उठने पर, बैठने पर, खाने पर, पीने पर, आपको यकीन हो अपने अजीजों पर, अपने घर वालों पर, ताकि एक मुसलसल शक में मुब्तला होकर हर काम में आपके लिए वो शक रुकावट न बन जाए। तो इस यकीन को ढूंढने के लिए मुख्तलिफ मवारिद से और मुख्तलिफ अनामीन से कोशिश की जाती है कि वो यकीन रासिख हो जाए, रासिख हो जाए। ये रूह की बीमारी में से एक बीमारी है शक, इसको मरज रूह कहते हैं या मरज कल्ब कहते हैं, और इसकी सेहत वहीं से शुरू होती है जहां शक दूर हो यकीन आए। तो हमारी अपनी निजी जिंदगी में अगर हमको अपने वकील पर यकीन न हो, अपने नौकर पे यकीन न हो, अपने अजीजों पे यकीन न हो, अपने बावर्ची पे यकीन न हो, तो जिंदगी एक मुसलसल अजाब बनकर रह जाएगी, कदम कदम पर शक। बिल्कुल इसी तरह कुरान मजीद ने वादे कर दिया कि इसको जब पढ़ो तो पहले तो ये तय करके चलो कि ला रहे बफी, ये तय करके चलो ला रहे बफी, बाद में सोचेंगे, पहले तो शक हट जाए, ला रहे बफी, उसके बाद अकल से काम लो, फलसफे से काम लो, मंतिक से काम लो, जिस इल्म से चाहे काम लो, मगर पहले ये तय कर लो, यकीन कर लो कि ला रहे बफी। मगर उसके बाद एक शर्त, और उसी शर्त से आज मैं तकरीर शुरू कर रहा हूं, वो ये कि अगर बातें अच्छी मालूम हों तो एक तकाजा है दीन का, और दीन का तकाजा ये है कि कबूल करो तो कुल को कबूल करो, रद्द करो तो कुल को रद्द। मैंने इसी के लिए कहा गया, ये अंग्रेजी में एक इस्तेलाह है, टेक इट एज ए होल और रिजेक्ट इट एज ए होल, कबूल करो तो कुल को कबूल। ऐसा नहीं कि नुमिनो बेबाज इन व नकफुरो बेबाज, के बाज पे ईमान लाएंगे, बाज से हट जाएंगे, तो वो बाज में क्या क्या चीजें आएंगी, वो गुफ्तगु तकलीफ दे हो जाएगी, और जिस पर ईमान लाएंगे जिस बात पर, उससे जाति मफादात कितने वाबस्ता होंगे, वो एक काबिल जिक्र गुफ्तगु होगी। इसलिए ये दूसरा मसला है कि सबको कबूल करना है। तीसरी मंजिल ये है कि दीन और अरकान दीन
قوانین اور اس کے احکام، دین اور اس کے اصول و فروع، یہ سب ایک زنجیر مسلسل ہے، یعنی کنٹینیوس ہے. اگر اس زنجیر کی کسی کڑی کو کھول کر آپ نے الگ کرنے کی کوشش کی اور کہا کہ دوسری کڑی کو پھر ملا دیں گے تو آپ قیامت تک نہیں ملا سکیں گے، وہ کڑی باقی رہے گی. اور جیسے ہی ایک کڑی کو آپ نے کھولنے کی کوشش کی وہ پوری زنجیر بکھر جائے گی. یعنی نظام کل میں جس طرح چاند کو ہٹا لو، آفتاب کو ہٹا لو، زہرہ و مریخ کو ہٹا لو، تو جو حشر ہوگا نظام کل کا وہی حشر ہوگا احکام دین میں سے کسی حکم کو ہٹانے کا اور یہ کہنے کا کہ کل تک حلال تھا آج حرام قرار دے رہا ہوں، وہ زنجیر ہی بکھر گئی. وہ زنجیر ہی بکھر گئی، وہ فکر ہی متزلزل ہو گئی. بہرحال یہ ایک بنیادی گفتگو تھی کہ ہماری فکر مذہب کے سلسلے میں مسلسل ہے، کنٹینیوس ہے. اب ان ابتدائی تین امور کے بعد اس یقین کے ساتھ جو مذہب عطا کرتا ہے، جس کسی کا رخ حیات مادے کی طرف ہے وہ مادے کا ہو کر رہ گیا، وہیں کا ہو کے رہ گیا، اور جس کا رخ حیات خالق کی طرف ہے وہ خالق کا ہو کر رہ گیا، جس کا رخ حیات زمینی ہے، ارضی ہے، مادی ہے، آنی ہے، پانی ہے، مکانی ہے، تو وہ موت ہے، چلتی پھرتی میت ہے، حرکت کرتے ہوئے جنازے ہیں، متحرک لاشیں ہیں. اور جس کا رخ حیات خالق کی طرف ہے، اگر اس کو قتل بھی کر دیا جائے تو اس کی حیات اسی طرح باقی و ثابت ہے کہ جیسے وہ ہم میں موجود ہے، جیسے وہ ہم میں موجود ہے. تو ارشاد ہوا سورہ بقرہ میں لِکُلِّن وِجْهَتُن هُوَ مُوَلِّيهَا، ہر ایک کے لیے ایک رخ حیات ہے اور وہ ادھر ہی متوجہ ہے. لِکُلِّن وِجْهَتُن هُوَ مُوَلِّيهَا، ہر ایک کے لیے ایک رخ حیات ہے اور وہ ادھر ہی متوجہ رہتا ہے. اور کچھ بندے ایسے ہیں کہ جو یہ کہتے ہیں وجہتو وجہی للذی فطر السماوات والارض، میں نے اپنے رخ حیات کو خالق کی طرف پھیر دیا ہے. اب اس کے بعد بندگی ہو کہ قربانی، حیات ہو کہ موت، للہ رب العالمین، ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، اللہ کے لیے ہے جو عالمین کا رب ہے. فقط حیات نہیں، اگر حیات نظر کر رہا ہوں تو موت بھی نظر کر رہا ہوں. موت نظر کر رہا ہوں، کل کی گفتگو سے مسلسل ہو چکا، موت عدم حیات نہیں ہے،
موت خود ایک مخلوق ہے، خلق الموت والحیا لیبلوکم ایکم احسن عملا، اس نے حیات کو بھی خلق کیا ہے، موت کو بھی خلق کیا ہے تاکہ تمہارے اعمال کو آزمائے. تو اب حیات و موت کے مرتبے ہیں. اب تقریر آگے بڑھ رہی ہے، میں تھوڑی سی فکر سے اپیل کر رہا ہوں کہ میری طرف آپ متوجہ رہیں. اب جتنے مرتبے رق حیات کو خالق کی طرف لیے ہوئے آگے بڑھیں گے، ان کو مرتبہ عالیہ کہیں گے. یہاں تک کہ وہ علیین تک پہنچ جائیں. اور جتنے مرتبے حیات و موت کے، حیات و موت کے متوجہ رہیں گے ذاتی مفادات کی طرف، عرض و عرضیت کی طرف، تو ان کو مرتبہ دانیہ کہیں. وہ عالی ہے یا دانی ہے، اس میں پستی ہے اس میں بلندی ہے. اب جو جس مرتبہ حیات پر آ کر رکا، جو جس مرتبہ حیات پر آ کر رکا، اس کی حیات کا خط سیر بھی وہیں رکا. اور جو جس موت کی منزل پہ رکا، اس کی موت کا سفر بھی وہیں آ کے منتج ہو گیا، اسی محدود دائرے میں اس کی موت رہ گئی، اس کی موت رہ گئی. تو ایسی منزل پر قرآن مجید کا تقاضا یہ ہے کہ اگر کہیں یہ خیال ہے کہ ڈھونڈنے کہاں جائیں، ڈھونڈنے کہاں جائیں وجہ رب کو کہ ادھر متوجہ ہوں، دنیا تو ہر جگہ ہے، تو وہ بھی سورہ بقرہ میں وضاحت ہوئی، فینما تولو فسم وجہ اللہ، جدھر رخ کرو روئے خدا موجود ہے. توجہ تو کرو، توجہ تو کرو، وہی کام، وہی کام جو تم کر رہے ہو رق حیات کے بدلنے سے نعمت بنتا ہے، وہی کام جو تم کر رہے ہو رق حیات کے بدلنے سے قابل لعنت قرار دیا جاتا ہے. تلوار دو طرح سے معرکے میں چلتی ہے، ایک صاحب ایمان کے مقابل میں، ایک کافر کے مقابل. تلوار کا چلنا، ہاتھ کا اٹھنا، لوہے کی کسی چیز سے ضرب کا لگانا ایک ہی عمل ہے، مگر فقط رق حیات کے بدلنے سے ایک کو جہاد کہا اور ایک کو قتل نفس کہا. ایک کو جہاد کہا، ایک کو قتل نفس کہا، عمل ایک ہی ہے. اسی طرح سے آپ کی زندگی کے سارے تصورات ہیں. اگر رق حیات ہے تو آپ کی ازدواجی زندگی کو دیکھیے، اگر رق حیات ہے تو اس میں حلال و طیب ہے، اور اگر نہیں ہے رق حیات اللہ کی طرف، تو وہی نجس بھی ہے، ناپاک بھی ہے، حرام بھی ہے. عمل ایک ہی ہے. رق حیات جب بدلتا ہے تو اس عمل کو چار چاند لگ جاتے ہیں. مال اور اولاد مذمت کے قابل نہیں ہے،
अल माल वल बनून जीनतुल हयात दुनिया, माल और औलाद हयात दुनिया की जीनत है, लेकिन वल बाकियात सालिहात ये बाकी रहने वाली नेकियां भी हैं। माल को अल्लाह की राह में सर्व कर दिया, रह गया माल। औलाद अल्लाह की राह में काम आ गई, रह गई औलाद। और अगर माल को तवज्जो को हटाकर खर्च किया, ख्वाहिश नफ्स पर खर्च किया, औलाद को बेतरबियत छोड़ दिया, तो वो दोनों अजाबे जान। और दोनों के लिए इंसान मसूल कि तुमने क्या किया, जिम्मेदारी क्या है। तो अब इस मंजिल पर पहुंच गए तो गुफ्तगू क्योंकि आगे बढ़ रही है, इसलिए कल एक जुमले पर गुफ्तगू थी, शबे अरफा की दुआ, अहयनी हयातन तैयबतन व तवफ्फनी वफातन तैयबतन व जअलनी मअल अख्यार। परवरदिगार अगर जिंदगी है तो तैयब जिंदगी हो, अगर मौत है तो तैयब मौत हो। तो आपने देखा जैसे हयात तैयबा है वैसे वफाद भी तैयबा है, मगर पहचाने कौन। तो इसके लिए वजाहत कर दी कुरान और कहा सुनो बड़ी हुज्जत कयामत के दिन तुम यही करने वाले थे हमारे मुकाबिल में कि परवरदिगार हम तो पहचान नहीं सकते थे कि तय्यब क्या है, हम तो नहीं पहचान सकते थे कि पाक क्या है ना पाक क्या है। तो कुरान मजीद में आले इमरान में इरशाद हुआ मा कान अल्लाह लियज़र अल मोमिनीन अला मा अंतुम अलैहि हत्ता यमीज अल खबीसा मिन अत्तय्यिब। अल्लाह साहिबान ईमान को कभी इस हालत पर नहीं छोड़ेगा जब तक के पहचानवा न दे कि खबीस क्या है और तय्यब क्या है। मा कान अल्लाह लियज़र अल मोमिनीन अला मा अंतुम अलैहि हत्ता यमीज अल खबीसा मिन अत्तय्यिब। जब तक के ये न मालूम हो जाए कि खबीस क्या है और तय्यब क्या है उस वक्त तक तुम दुनिया से नहीं जाओगे, ये कयामत में नहीं पता चलेगा, यहीं पहचानवाएंगे। और तुम्हारे कान में आके जिब्राइल नहीं कहेगा कि ये खबीस है ये तय्यब है ये हलाल है ये हराम है ये नजीस है ये पाक है ये खैर है ये शर है, नहीं है। और मा कान अल्लाह लियुत्लियाकुम अलल गैब, अल्लाह तुमको गैब पर इल्म अता नहीं करेगा, गैब से मुत्तला नहीं करेगा। वलाकिन अल्लाह यज्तबी मिन रुसुलही मन यशा, लेकिन खुदा रसूलों में से जिसको चाहे मुश्तबा करता है और उसको अपने गैब से सरफराज करता है ताकि वो रहती दुनिया तक बतलाए कि ये खबीस है ये तय्यब है, ये खबीस है ये तय्यब है। तो इस तरह से जहां शरीयत आए तो शरीयत का काम ही ये है कि बतलाए कि तीब कहां है और खबासत कहां है, तीब कहां है और खबासत कहां है, पाकी कहां है और नजासत कहां है। और अगर इंसान इसके बावजूद जानकर पहचान कर और अक्ल सलीम से फैसला सुनाते हुए कि यह चीज अच्छी है, इसके बावजूद बुराई की तरफ जाए और यह कह के जाए कि हुस्न खुबह अशिया अकली नहीं है, अगर यह कह के जाए कि हुस्न खुबह अशिया अकली नहीं है तो यह एक जिद है। और इस जिद पर हम इसलिए गुफ्तगू नहीं करते कि हुस्न खुबह अशिया अगर अकली नहीं है न सही, मगर ये हुज्जत अल्लाह के सामने इसलिए नहीं चलने वाली है कि रसूल ने क्या कमी की, किस पैगाम को अधूरा छोड़ा, कौन सी बात ऐसी है कि जिसमें रसूल ने कोताही की हो।
और अगर किसी मकाम पर ऐसा मालूम हुआ कि 23 बरस मेरे खत्म हो गए और अभी काम रह गए, अभी काम रह गया, तो फिर एक ऐसे रास्ते की तरफ इशारा कर दिया, एक ऐसे रास्ते की तरफ इशारा कर दिया कि देखो इसकी दोस्ती में सीब है, इसकी दुश्मनी में खबासत है। वजाहत कर दी कि चलो अब यूं चलो ताकि तुमको सिलसिले अमल मालूम हो, कंटिन्यूटी ऑफ थॉट मालूम हो, फिक्र का तसलसल मालूम हो, और इस तरह से ये पैगाम आज तक है। तो अगर अक्ल सलीम कबूल न करे तो कम से कम सही मुस्लिम की इस हदीस पर, जिसको मुस्लिम ने हज्जाज ने बड़ी वजाहत के साथ लिखा बाब फजाइल अली में और दूसरे मकामात पर कोई 3 मरतबा मुख्तलिफ जिल्दों में, के या अली तुम्हारा दुश्मन साहिब ईमान नहीं है, नहीं बल्कि यह कहा कि तुम्हारा दुश्मन मुनाफिक है। सही मुस्लिम की यह हदीस, और जाहिर है कि जो अली की राह पर चले, जो अली की राह पर चले, जो अली की नजर से देखे, जो अली की फिक्र से सोचे, जो अली की निगाह से पैगंबर को देखे, उसकी दोस्ती भी ईमान है और उसकी दुश्मनी भी कुफ्र और निफाक है। यूं वजाहत कर दी। तो अगर कोई ये कहे कि हमारी अकल काम नहीं करती तो ये हदीस तो काम कर रही है, हदीस तो काम कर रही है आपको किसी मसले पर पहुंचने के लिए, आसानी के साथ किसी मकाम तक जाने के लिए बहुत सी चीजें पैदा हो जाती हैं। बहरहाल हम ये गुफ्तगू कर रहे थे कि जैसे हयात तैयबा है इसी तरह वफात भी तैयबा है, यानी मौत में भी तहारत है, मौत में भी तहारत है, मौत में भी पाकी है। और फिर जिसकी जिंदगी हर आन एक तरक्की हो, जिसकी जिंदगी हर आन एक तरक्की हो, वहां मौत एक वक्फा है, एक वक्फा है कि अब इस दरवाजे से और तरक्की, इस दरवाजे से और तरक्की। 19वीं रमजान या 21वीं रमजान की सुबह तक हयात का एक रुख था, 21वीं रमजान से लेकर आज तक हयात का एक और रुख है। मैं समझा सका, 10वीं मुहर्रम के असर तक हयात का एक रुख था, असरे आशूर के बाद से आज तक हयात का एक और रुख है। वफात तैयबा ने बतलाया कि फकत इनकी जिंदगी ही से हसद करने वाले हसद नहीं करते, बल्कि इनको कत्ल करने वाले इनकी मौत से हसद कर रहे हैं। इनकी मौत से हसद। हम यहसुदून अन्नास अलामाताहुमुल्लाहु मिन फजले
فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. क्या इंसान हसद करते रहेंगे? लफ्ज हसद इस्तेमाल किया है. हम यहसुदून अन्नास, हसद. हसद की तारीफ आपको मालूम है? हसद की तारीफ यह है कि बुरी नीयत से किसी ऐसी चीज को अपनाने की कोशिश करना जो जिसको हम अपना ना सकें. बुरी नीयत से किसी चीज को अपनाने की कोशिश करना जिसको हम अपना ना सकें, और फिर जब हम उसको अपना ना बना सकें तो उसी चीज की मजम्मत शुरू कर देना. हम यहसुदून अन्नास, क्या इंसानियत हसद करती रहेगी कि हमने उनको अपने फजल से दिया है? फकद आतैना आल इब्राहिम अल किताबा वल हिकमता व आतैना हुम मुल्क अजीमा. हमने आल इब्राहिम को किताब दी, हिकमत दी, मुल्क अजीम दिया. मुल्क अजीम फकत चार बरस के लिए नहीं दिया था. मुल्क अजीम फकत चार बरस चार महीने के लिए नहीं दिया था. 21वीं रमजान के बाद जो मुल्क अजीम शुरू हुआ है तो आज तक बाकी है और क़यामत तक रहेगा. तो जाहिर है मकाम हसद है, इंसानियत के लिए मकाम हसद है. यानी जिंदगी पे तो था ही, जिंदगी से तो हसद था ही, लेकिन यहां वफात तो ममात तो शहादत वजह हसद है. अरे खुद ही कत्ल किया ना, फिर घबरा रहे हो कि क्या हुआ. खुद ही शहीद किया, अब घबरा रहे हो कि क्या हो गया. तो वफात तैयबा है, वफात तैयबा है, और अख्यार के साथ, अख्यार के साथ उनका वरूद है. अख्यार के साथ उनकी बेसत है, उनका उठाया जाना है. इस मकाम पर दो बातें सिलसिले कलाम में और याद रखने के काबिल हैं. वो ये है कि जहां हयात पाक और पाकीज़ा होती है अमल सालेह से, वो मर्द हो के औरत, फलनुहयिन्नहु, हम उसको जिलाते हैं हयात तैयबा देकर. वला नज़ियन्नहुम अजरहुम बेहसन मा कानू यामलून, और उसको जजा देते हैं बेहतरीन जजा. तो मैं कल अर्ज कर रहा था कि उसके पहले की आयत ने वजाहत कर दी कि हयात क्यों तैयब है. पहली आयत क्या है सूरह नहल की? वमा इंदकुम यनफदू वमा इंदल्लाही बाक, जो तुम्हारे नजदीक है वो खत्म होने के लिए है, जो अल्लाह के पास है वो बाकी रहने के लिए. अब जिस चीज को तुमने, जिस चीज को तुमने अल्लाह के हवाले कर दिया उसमें बका है, बका है. नाम तुम्हारा, मिल्कियत उसकी. नाम तुम्हारा, बका उसने दे दी. नाम तुम्हारा, ये उसकी मकरमत है, रहमानियत है, रहीमियत है, करीमियत है. बका उसने अता की. मा इंदकुम यनफदू मा इंदल्लाही बाक वला नज़ियन्नल्लज़ीन सबरू अजरहुम बेअहसन मा कानू यामलून, और सब्र करने वालों को जो अजर देंगे वो उनके अमल से बेहतर देंगे. मगर इसके बाद की आयत क्या थी? फैजा करातल कुरान, मगर जब कुरान पढ़ने को बैठे, फसाई बिल्लाह मिन शैतान रजीम, तो मेरा शैतान रजीम से बचना, शैतान रजीम से बचना,
فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنما سلطانه على الذين يتولونه, کیونکہ شیطان کی حکومت ان لوگوں پر ہے جو شیطان سے تولا رکھتے ہیں, وہ ہم بہی مشرکون اور اس کو شریک بناتے ہیں. تو آپ نے دیکھا ایک آیت کے سیاق و سباق میں وضاحت کر دی کہ اللہ کی نظر کر دو, باقی شیطان سے بچ کے چلو تو نجاست دور, نجاست دور. اب قدم قدم پر قدم قدم پر فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم, قدم قدم فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم. اس لیے کہ کھٹکا یہ ہے کہ کسی گوشے پہ نہیں ہے, کسی کونے میں نہیں ہے, کسی اجڑے ہوئے مکان میں نہیں ہے, کسی ویران بستی میں نہیں ہے, صراط مستقیم پہ بیٹھا ہے. صراط مستقیم پہ بیٹھا ہے, لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ, تیرے سیدھے راستے پہ بیٹھوں گا. تو اب اس کو ہٹانا ہے, اس کو ہٹانا ہے تو اب صراط مستقیم پر ہدایت کر, ہدایت کر, اراعت طریق بھی ہو, ایصال الی المطلوب بھی ہو. دونوں اصطلاح معلوم ہے نا آپ کو, ہدایت کے دو معنی ہیں, ایک راستہ بتلانا, ایک ہاتھ پکڑ کے منزل تک پہنچانا, ایصال الی المطلوب. تو ایسے ہادی بھیجے جو راستہ بھی بتلاتے جائیں اور ہاتھ بھی تھامے رہیں, ہاتھ بھی تھامے رہیں کہ بیٹھا رہے ہم تو لیے جا رہے ہیں, ہم تو لیے جا رہے ہیں. تو آپ نے دیکھا ایصال الی المطلوب کی منزل پر جب ہم کسی کو اپنا سہارا سمجھتے ہیں اور اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دیتے ہیں بنفس قرآن, یعنی جس کو دیکھا کہ اس پر نعمتیں نازل ہو رہی ہیں, بس اس کے ہو جاؤ. نعمتیں نازل ہو رہی ہیں, اس کے ہو جاؤ. تمہیں نعمت پہ نعمت, نعمت پہ نعمت ہے, ایک نعمت, دو نعمت, کس کس نعمت کا تذکرہ کیا جائے, کہاں سے کہاں تک نعمتوں کا تذکرہ کیا جائے. ہر آن نعمت, ہر گام نعمت, ہر نفس نعمت, ہر سانس نعمت. اگر وہاں سجدے نعمت ہیں تو جنگ بھی نعمت ہے, اگر بندگی نعمت ہے تو جہاد بھی نعمت ہے. صاحبان نعمت ہیں, ان لوگوں نے راستہ بتلایا, ایصال الی المطلوب کا کام ادا کیا اور کہا چلو ہمارے ساتھ, ہمارے ساتھ چلو. معنا منا قد خلقوا من فاضل طینتنا فی درجاتنا, ہماری فاضل طینت سے بنایا گیا ہے, ہم سے ہیں, ہم میں سے ہیں, ہمارے درجوں میں ہیں, ہمارے ساتھ ہیں. اب کس کی مجال ہے جو آ کے کوئی راستے سے بہکانے کی کوشش کرے, اس لیے کہ وہ یہ کبھی نہیں بتلائے گا کہ قرآن میں یہ علمی غلطی ہے, وہ یہ نہیں بتلائے گا کہ توحید میں یہ غلطی ہو گئی ہے, وہ یہ نہیں بتلائے گا کہ فقہ میں یہ غلطی ہے, بلکہ ممکن ہے کسی عبادت کرنے والے کو اتنا اور شوق عبادت دے دے, اتنا اور شوق عبادت دے دے کہ رات بھر بندگی کر, رات بھر بندگی کر, جس رخ پر ڈال دیا جاؤ کام کرو. مگر گھبراتا ہے وہاں,
जहां यह मालूम हो कि इनका हाथ खाली नहीं है, किसी का दामन हाथ में है, किसी का दामन हाथ में, तो वहां घबराता है, वहां घबराता है, घबराकर अपने आप को बददुआएं देता हुआ वहां से हट जाता है और ये समझता है कि हम कुछ नहीं कर सकते, हम यहां कुछ नहीं कर सकते। वहां वो ये समझ रहा था, मैंने कभी कहा है फिर कहता हूं, ताकि हमेशा हाफिजे पर सीने रहे ताजा, कि वो ये ख्याल था कि तौहीद अकेली जहां रह जाएगी, तौहीद जहां अकेली रह जाएगी वहां इसी तौहीद के लिए सहारा बना दूंगा बुतपरस्ती को और इस तरह से शिर्क की तरफ ले जाऊंगा। खुदा तो एक है, जलवे हैं उसके लातो मनातो हुबलो उज्जा, लातो मनातो हुबलो उज्जा उसके जलवे हैं, इस तरह से पुकारो खुदा एक है। मगर हुआ क्या, हुआ ये कि जिस किसी ने भी तन्हा तौहीद से मुतमस्सिक होने की कोशिश की वहां हमला तेजी से हुआ, हमला तेजी से हुआ और इतनी तेजी से कदम हट गए कि भाई ये तो समझ में नहीं आता, ये तो समझ में नहीं आता। और जहां तौहीद को रिसालत ने घेरा और रिसालत ने घेरते घेरते यह शर्त लगा दी कि तौहीद बगैर अदल के नहीं है, रिसालत को इमामत ने घेरा और इमामत ने रिसालत को घेरते घेरते यह शर्त लगा दी कि इसको कयामत तक रहना है। तो अब दायरे पर दायरे बनते गए और हिसार पे हिसार बनती गई, तौहीद अकेली नहीं रही तो शैतान किस किस पे हमला करे। किस किस पे हमला करे, कहां कहां जाके हमला करे। वो एक आध मकाम पर तो अपनी राह निकालता है, बैठा हुआ है सिराते मुस्तकीम ही पर है, बहुत सों को बहका रहा है एदना सिरात अल मुस्तकीम, जिसकी जबान से निकला वो फौरन दूसरी आयत याद रखे, बैठा हुआ है जब तक के फौरन दिल गवाही न दे सिरात अल्लज़ीन अनअमत अलैहिम, उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने अपनी नेमतों को नाजिल किया, जिन पर तूने अपनी नेमतों को नाजिल किया। अब ऐसी मंजिल पर मरना तो सबको है, इन्नका मय्यतुन व इन्नहुम मय्यतुन, रसूल तू भी मरने वाला है वो भी मर गए, तू भी मरने वाला है वो भी मर गए, मगर मौत ने रसूल में कमी क्या पैदा की। मौत ने रसूल में कमी क्या पैदा की, मगर वहां था, नजदीक ही था। तौहीद का लालच देकर कहा शख्स परस्ती कब तक, तौहीद का हवाला देके कहा ये अफराद परस्ती कब तक, ये मकबरे ये ऊंची खबरें किताबें छप गई। हमने भी किताबों को देखा जब आपका क्या मकाम है हमारे लिए, हम कौन से ऐसे जरूरतमंद हैं इन अफकार के किसी चीज को पढ़ें, गौर करें, देखें, मगर हम ये देख रहे हैं कि किस तरह से बैठा हुआ है, किस तरह से बैठा हुआ, कैसे कैसे बेकार है। उधर रसूल का इंतकाल हुआ
और कहने वाले ने कहा मन का न याबुद मुहम्मदन इन्नहु खदमात। जो मोहम्मद की इबादत कर रहा था वो जान ले के मोहम्मद मर गया। अरब अजम में जिसने खुदाए वाहिदे कय्यूम कुद्दूसे लम यज़लो लायराल की प्रस्तुति करवाने के लिए 23 बरस जहमतें उठाई, क्या उसने कभी किसी मकाम पर यह कहा था कि मैं अब्द नहीं हूं? कभी कहा था? कोई फिरका ऐसा था जो पैगंबर की प्रस्तुति करता था? कोई फिरका नहीं था। मगर यह क्यों जबान से निकला? फकत इसलिए जबान से निकला कि ये मर चुके हैं, अब इनका एहतराम खत्म करो, अब इनकी मोहब्बत का किस्सा खत्म करो, अब ये जाने वालों की बातें कम करो, अब ये इन पर दुरूद के किस्से को छोड़ो। अब बार बार इनकी तरफ ना देखो जा चुके, मगर नहीं, वहां मौत अदम नहीं है, वहां मौत ने दरवाजा खोल दिया, दरवाजा खोल दिया, वो और आगे बढ़े, वो और आगे बढ़े, वो और आगे बढ़ रहे हैं, वो और आगे बढ़ रहे हैं जात वाजिब का, समंदर मारिफत का लकार है, लामहदूद है, पैगंबर गवास है, गोतजन है दरियाए मारिफत में, बराबर आगे बढ़ता चला जा रहा है, आज भी बढ़ रहा है, जात वाजिब लामहदूद है, और पैगंबर, पैगंबर जब पीछे देख रहा है मुड़कर अपनी साबिका जिंदगी को, तो बेअख्तियार कहता है कि परवरदिगार अस्तग़फिरुल्लाह वातूबु इलैह, और जब आगे बढ़ के देखता है तो कहता है मारफना का हक हमारे फतेह, नहीं पहचाना जो हक तुझे पहचानने का है, मुसलसल नबी मसरूफ है, आगे बढ़ रहा है, आगे बढ़े चले जा रहा है, और बगैर उसके न हमारी आज जिंदगी साबित है, बगैर उसके न हमारा वजूद साबित है, न हम अपने दीन को बाकी रख सकते हैं, और अगर इस पर किसी ने इसरार किया तो फिर उसके बाद अब वो कलमे में फकत एक ही जुमला पढ़े, दूसरे जुमले को हटा दे, अब वो कलमे में कहे फकत ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह को कलमा बना दे, और अगर नहीं वो दूसरा जुजो भी है कलमे में तो मौत ने रोका नहीं उसको, मौत ने रोका नहीं उसको, बल्कि वो आगे बढ़ता चला जा रहा, अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, मैं गवाही देता हूं कि मोहम्मद उसका अब्द है, उसका रसूल। तीबे हया, वो तीबे ममात, हयात का तय्यब होना, मौत का तय्यब होना, ये अजीब व गरीब मंजिलें हैं, अजीब व गरीब मंजिलें हैं, यानी तहारत के अहकाम से कौन वाकिफ नहीं है, इदाले नजासत को कौन नहीं जानता, किसको नहीं मालूम कि मुतहरात कितने हैं, किसको नहीं मालूम कि नजासात कितने हैं, मगर इसके बावजूद कहीं इसका भी किसी को सुराग चला कि हयात नजिस कैसे होती है, हयात नजिस कैसे होती है, और फिर उस नजासत को दूर करके उसको तैयब कैसे बनाया जाता है। इसीलिए
زیارت جامعہ میں واضح طور پر کہہ دیا وہ جعل صلواتنا علیکم وما قصنا به من ولایتکم طیبا لخلقنا طہارتا لانفسنا تزکیتا لنا کفارتا لذنوبنا. جب ہم تم پر درود بھیجتے ہیں تو اللہ نے اس درود کو اور ہماری محبت کو ہماری ولادت کی طہارت کا باعث بنا دیا. طیباً لخلقنا طہارتاً لانفسنا ہمارے نفسوں کی طہارت ہے. تزکیتاً لنا ہمارے نفسوں کا تزکیہ ہے. کفارتاً لذنوبنا ہمارے گناہوں کا کفارہ ہے. جب ہم تم پر درود بھیجتے ہیں تو بہرحال شکایت کا تو کوئی موقع نہیں ہے. صرف بات افہام و تفہیم کے لیے تھی وہ یہ کہ حیات کی پاکی اور حیات کی ناپاکی کو بھی پہچاننا ہے. فقط یہ نہیں کہ کپڑا پاک ہے یا ناپاک, یہ دیکھو جو زندگی گزر رہی ہے وہ کیسی ہے. یہ تو بڑی آسانی سے معلوم ہو جاتا ہے جگہ نجس ہے, مگر اپنی روح کو بھی تو دیکھو, اپنے نفس کو بھی تو دیکھو, اپنی جان کو بھی تو دیکھو کہ اس میں طہارت ہے کہ نہیں. اس لیے ضروری ہے کہ یہ جان, یہ روح, یہ نفس, یہ حیات اس جان سے, اس روح سے, اس نفس سے, اس حیات سے متصل رہے, جہاں طہارت ہی طہارت ہے, یہاں پاکی ہی پاکی ہے. اور پھر معصوم سے کسی نے پوچھا تھا کہ آپ کو اپنی طہارت پر یقین کیوں ہے؟ یہ امام رضا صلوات اللہ علیہ وسلم ہر ایک کے ذہن میں اس کا جواب ہے. دیکھیے, مگر چونکہ معصوم جب کوئی اشارہ کرے تو اس کو محفوظ رکھنے کی کوشش کیجئے. مامون نے پوچھا آپ کو اپنی پاکی پر اور طہارت پر کیسے یقین ہے؟ اس لیے کہ ہماری پاکی پر ارادہ الہی صادر ہو چکا, ارادہ الہی صادر ہو چکا. اور جب کسی چیز کا وہ ارادہ کرتا ہے, آپ کو یاد ہے انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت, ہماری طہارت پر تو ارادہ الہی ہے, ارادہ الہی صادر ہو چکا, اس کے ارادے میں ہے. جب وہ ارادے میں ارادہ کرتا ہے تو وہ چیز ہو جاتی ہے, وہ چیز ہو جاتی ہے. تو یہ وہ منزل ہے کہ جہاں زندگی کو طیب بنانا ہے. من عمل صالحا من ذکر او انثی وہ مومن فلنحیینہ حیاتا طیبہ, ہم اس کو حیات طیبہ دیتے ہیں. اور پھر جس کو حیات طیب دیتے ہیں, تھوڑی سی دیر اور, جس کو حیات طیب دیتے ہیں اس کو بھی تو مرنا ہے. جس کو حیات طیبہ دیتے ہیں اس کی موت کو لازمن وفات طیبہ کر دیتے ہیں. زندگی طہارت میں گزری, موت پاک ہوئی, موت طیب ہوئی, موت طہارت کے ساتھ ہوئی. موت نے رخ بدل دیا, یعنی مقید جی رہے تھے آزاد ہو گئے, یعنی قفس میں جی رہے تھے قفس کھل گیا, یعنی محدود نگاہیں تھیں اب آخرت تک نظر گئی. اب وفات طیب ہوئی, وفات طاہر ہوئی,
और इसी हयात मुसलसल ने, इसी हयात मुसलसल ने मौत को जब दरमियान में पहुंचाया, मिर्ज़ा हमीर का शेर याद है ना, मौत एक मांदगी का वक्फा है, यानी आगे चलेंगे दम लेकर। मिर्ज़ा हमीर, मौत एक मांदगी का वक्फा है, यानी आगे चलेंगे दम लेकर, आगे चलेंगे दम लेकर। तो अब जो आगे चले तो कुरान ने कहा कि इस नफ्स को जायका चखा दो, जायका चखा दो मौत का, मादूम कर दो नहीं, फना कर दो नहीं, कुल्लो नफ्सिन जायकतुल मौत, नफ्स को जायका चखाओ। मौत में एक जायका है, मौत में एक जायका है, इसको भी चखा दो। जब ये चख लेगा, आगे बढ़ जाएगा, तो फिर अंदाजा होगा कि कितने जौक अब तक इसने बदले हैं। बचपन में जौक क्या था, जवानी में जौक क्या था, ज़ईफ़ी में जौक क्या था, कौन सी चीजें बचपन में पसंद थी, जवानी में नदामत हुई, जवानी में कौन सी चीजें पसंद थी, ज़ईफ़ी में खिजालत हुई, ज़ईफ़ी में कौन सी चीजें पसंद थी। मौत के हंगाम हसरत भरी नजर से सबको देखा, का मौत का जायका चखाओ, मौत का जायका चखाओ, और यह बतलाओ कि अब एक नई दुनिया में जाना है, अब एक नई दुनिया में जाना है कि जहां अगर तैयबीन का साथ है, ताहरीन का साथ है, तो घबराने की जरूरत नहीं है, वहां मैसमी साथ है, अम्मारी साथ है, बुजरी साथ है, वहां सलमानी साथ है, घबराने का मकाम नहीं है, वहां बड़े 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 मुफक्किर, बड़े बड़े आलीशान सोचने वाले लिखने वाले सब मौजूद हैं। काश कोई वक्त मिलता और मैं दरबार सजाता, कि मौत के बाद वो दरबार कैसा सजा होगा, जहां मोहम्मद इब्न मक्की शहीद अव्वल, ज़ैनुद्दीन शहीद सानी, मिर्ज़ा मोहम्मद तकी शहीद सालिम, जहां काजी नूरुल्लाह शुस्तरी शहीद रावे, जहां कंदर, जहां कुमायल, जहां अब्दुल्ला इब्न अफीफ, जहां शोहदाए करबला, शोहदाए फख, जहां आइम्मे ताहरीन की औलाद, जहां ज़ैद शहीद, जहां तमाम उलमा मुख्तलिफ मकामात पर अपने अपने मरातिब के साथ बैठे हुए हों, और जहां दरबार इमामत जलवागर हो, जहां दरबार इमामत जलवागर हो, तो कभी कभी सोचता हूं ऐसे दरबार का तसव्वुर करता हूं, तो उस वक्त अंदाजा होता है कि अगर ऐसे दरबार में, ऐसे दरबार में जहां सलमान हो, बूजर हो, मैसम हो, अम्मार हो, ऐसे दरबार में जहां हुजर बिन अदी हो, उमरू बिन हुमक कजाई हो, जहां तमाम चाहने वाले गुलाम हो, सासा इब्ने सोहान हो, अब्दुल्ला इब्ने सोहान हो, सबके सब हो, और तमाम अहिम्मा कुर्सियों पर हो, ऐसे मौके पर अगर जहरा आए, तो कभी कभी सोचता हूं कि बच्चे ये कहकर ताजीम के लिए उठेंगे कि दादी आ रही है, हसन हुसैन ताजीम करेंगे कि मां आ रही है, रसूल ताजीम करेंगे कि अल्लाह की कनीज खास आ रही है, अली ताजीम करेंगे कि मोहम्मद की बेटी आ रही है। क्या दरबार होगा, ताहरीन का दरबार। इसीलिए हम उनकी हयात तैयबा के कायल हैं,
हम उनकी हयात तैयबा के कायल हैं, हम उनको हयात तैयबा देते हैं, वो हयात तैयबा बाकी है। मजलिस खत्म हुई, मैंने जहमत दी, हयात तैयबा के हम कायल हैं। वक्त तेजी से गुजर रहा है, शहीदों का चहलुम करीब है और मुझसे बड़ी गलती हो जाएगी अगर मैं आज किसी तस्करे को न छेड़ दूं, इसलिए कि मुझे दो दिन तीन दिन उस तस्करे में लगेंगे, फिर उसके बाद जाहिर है मसाइब का सिलसिला है चहलुम तक। आप को आमादा मुझे करना है, नहीं मैं आमादगी का कायल नहीं हूं, मैं सिर्फ सुनाने का कायल हूं। मैंने कल अर्ज किया था या परसों के बाद करबला, करबला बाकी है, करबला बाकी है, करबला हयात ही हयात है, करबला जिंदगी ही जिंदगी है, वहां जर्रा जर्रा जिंदगी है। यह कल गुफ्तगू होगी कुरान मजीद की आयत के तहत कि यह किस तरह से जिंदगी है, वहां हयात है। उस हयात ने एक सूरत इख्तियार की और दसवीं मुहर्रम के बाद उस हयात की जिम्मेदारी तीन शख्सियतों पर हुई, सैयद सज्जाद, जैनब, सकीना। उलमा ने बड़ा जोर लगाया, उलमा मकातिल ने बड़ी कुव्वतें सर्फ की मगर नाकाम कुव्वतें, नाकाम कुव्वतें थी, इसलिए कि हुसैन के तीन बेटे थे, तीन बेटियां थी, बेटों के नाम सबके अली रखे, सब बेटियों के नाम फातिमा रखे। हुसैन बड़े गयूर थे, हुसैन बड़े गयूर थे, बाप से दुश्मनी है, हर बेटे का नाम अली, मेरी वालिदा गिरामी से दुश्मनी है, हर बेटे का नाम फातिमा। अली अकबर, अली औसत, अली अजहर, खेमे से निकलने की न निकलने की वजह से सैयद साजदीन को दुनिया न पहचान सकी। 18 वर्ष का लाल सामने आ गया तो लोगों ने कहा अली अकबर आ गए। अली अकबर का हाल तो आपको मालूम है, तीन बेटे।